आप लोगों ने कभी ना कभी तो इस वीडियो को जरूर देखा होगा। तो देखो बात कुछ ऐसी है कि इस वीडियो में जो लड़का है उसका नाम है मोहम्मद रिजवान और ये केरला का रहने वाला है। ये एक दिन एक वीडियो बनाता है जिसमें वो झरने के पास फुटबॉल को किक करता है और फुटबॉल वो कर्व लेकर वापस आ जाती है और इस वीडियो पे 600 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज आते हैं। और इस वीडियो के बाद उस लड़के को हर जगह से इन्विटेशन आने लगते हैं और किसी ने सोचा भी नहीं था कि अर्जेंटीना की फुटबॉल टीम इस लड़के को ऑफर करेगी और ये लड़का उस ऑफर को एक्सेप्ट भी कर लेता है और आज ये लड़का लाखों करोड़ों में खेल रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना।